जब तुम वीडियो बनाओगे तो लोग तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे, हंसेंगे और बोलेगा ये क्या कर रहा है। लेकिन याद रखना, ताली भी तभी बजती है जब दोनों हाथ आपस में टकराते हैं। इसलिए तुम हर दिन मेहनत करो और हर दिन कुछ नया बनाओ। देखना एक दिन वही लोग तुम्हारी ही पोस्ट को सेव करके दूसरों को दिखाएंगे और बोलेंगे ये मेरा दोस्त है। इसलिए आज से स्टार्ट करो, अभी से स्टार्ट करो।